क्या है? क्या छुपा रही हो? क्या छुपा रही हो? क्या है? फिर खोला। ये क्या है? ये पार्सल है मेरा। थैंक यू। पर ये इसके ऊपर तो वो नहीं चढ़ाता डब्बा। एक्चुअली मैंने पहले अनबॉक्स कर दिया था, सॉरी। ओके चलो पहले दीजिए टच। कब से चाहिए था, फाइनली आ गया। तो हमने वीडियो नहीं बनानी थी। चलो गाइस आपसे अनबॉक्स करते हैं मेरा टैबलेट। तो इसके अंदर पहले हम लोग बच्चे नहीं करते। ASMR पकड़ो। बैन करेगी। इसके कभी बीच नहीं जाएगा। ओके वेट, 1 2 Guys, we're actually ready to have it. I'm so super excited here, guys. let's try it now, let's try it. Yeah, guys, I'm so super excited, guys. तो So इसके यहाँ पे तो हर्ट है, यहाँ पे लीड का बटन है, जैसे दिखाओ ऐसे दिखा लीड हो जाता है, और पीछे इसके यहाँ पे लॉक होता है, और यहाँ से बैटरी चेंज होती है। यहाँ से हम लोग स्क्रू ड्राइवर लेते हैं और उससे ऐसे करके हम लोग नट खोलते हैं। ये गाइस, और इसका कलर भी पिंक है। गाइस कलर पिंक है, कितना क्यूट कलर है ना। So let us make something for you. सो गाइस अभी मैं आप लोगों के लिए एक सीक्रेट मैसेज लिखूंगी। सो स्टे ट्यून्ड गाइस एंड यू हैव टू गेस दैट। सो गाइस स्टे ट्यून्ड, तब तक आप दिमाग लगाओ और मैं आपको बीच में तो हिंट्स भी देती रहूँगी। ये हर एक यूट्यूबर बोलता है। तो गाइस अभी और ये मैसेज मैं आप लोगों के लिए लिख रही हूँ। गाइस आई एम सुपर एक्साइटेड, जो मुझे मेरा ये मिल गया, सुपर एक्साइटेड। तो अभी मैं आप लोग को कुछ दिखाने वाली हूँ। Guys, so guys, here you. I love you, guys. Bye, guys. So, आप लोग के लिए फिक्स हर्ट सरांगे, guys.